आज की इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे आप लोग किस तरीके से डाविंची जो में टाइपराइटर इफेक्ट बना सकते हो बहुत ज़्यादा आसान तरीके से। तो शुरू करने के लिए सबसे आते हैं इफेक्ट्स के अंदर टाइटल एंड टेक्स्ट प्लस। टेक्स्ट प्लस ऐड करने के बाद आपको आ जाना है इंस्पेक्टर पे। यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स के अंदर आपको जो है टाइप करना, आप लोग यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। करेक्शन करने के बाद आपको आना है यहीं पे स्क्रॉल करके बॉटम में आपको यहाँ पे दिखेगा राइट ऑन का इफेक्ट। तो जो यहाँ पे जो सेकंड वाला डॉट है इसको आपको ऑल द वे लेफ्ट की तरफ लेके आके यहाँ पे आपको एक की फ्रेम लगा देना है। इसके बाद आपको आना है कुछ फ्रेम्स आगे या फिर कुछ सेकंड्स आगे आके आपको वापस इस वाली वैल्यू को 1 कर देना है एंड आपका रेडी है टाइपराइटर इफेक्ट।